बिस्मिल्लाह रहमान रहीम आखिरत में हर शख्स की जिम्मेदारी अलग-अलग तश्फिस की जाएगी इस उद्दान पर कुरान जिल्द जल्दबाजम से मैंने आयात जमा की हैं ये इंतिरादी जिम्मेदारी क्या होगी उस सिलसिले में जो तश्फियात हैं इनको कहर से सुनिए बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मन तदाफिन नमा यह तदीले नफसी व मंजल फ़ैनमा यलहला तज़र वखरा उमा कुन्ना मोजबी नबा सा रसूला सुर बनी इसराइल आयत पंद्रा जो कोई राह रास्त अख्तियार करे उसकी रास्त रवि उसके अपने ही लिए मुफीद है और जो गुमराह हो उसकी गुमराहि का वबाल उसी पर है कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ न उठाएगा और हम अजाब देने वाले नहीं हैं जब तक के लोगों को हक बातिल का फर्क समझाने के लिए एक पैगम्बर न भेज दें जो गुमराह हो उसकी गुमराही का वबाल उसी पर है यानि राह रास्त अख्तियार करके कोई शख्स खुदा पर या रसूल पर या इस्लाह की कोशिश करने वालों पर कोई एहसान नहीं करता बल्कि खुद अपने ही हक़ में भला करता है और उसी तरह गुमराही अख्तियार करके या उस पर इसरार करके वो किसी का कुछ नहीं बिगाड़ता अपना ही नुकसान करता है खुदा और रसूल और ने हक़ हाँ, इंसान को ग़लत रास्तों से बचाने और सही राह दिखाने की जो कोशिश करते हैं वो अपनी किसी गर्ज के लिए नहीं बल्कि इंसान की खैर खाही के लिए करते हैं एक असलमंद आदमी का काम यह है कि जब दलील से उसके सामने हक़ हाँ का हक़ हाँ होना और बातिल का बातिल होना साबित कर दिया जाए वाजह कर दिया जाए तो वह तुबात और मफाद परस्तियों को छोड़ कर सीधी तरह बातिल से बाज आ जाए और हक़ हाँ इख्तियार कर ले। लेब या मफाद परस्ती से काम लेगा तो वो अपना आप ही बदखा होगा दूसरे का बोझ ना उठाएगा ये एक नहायत अहम उसली हकीकत है जिसे कुरान मजिद में जगह जगह जहन नशीन कराने की कोशिश की गई है क्योंकि उसे समझे बगैर इंसान का तर्ज अमल कभी दुरुस्त नहीं हो सकता इस फ्रे का मतलब यह है कि हर इंसान अपनी एक मुस्तिल अखलाकिम्मेदारी रखता है और अपनी शख्सी हैसियत में अल्लाह ताला के सामने जवाब दे इस जिम्मेदारी में कोई दूसरा शख्स उसके साथ शरीक नहीं है दुनिया में खा कितने ही आदमी कितनी ही कौमें और कितनी ही नस्लें और पुश्ते एक काम या एक तर्ज तरीके अमल में शरीक हों बहरहाल खुदा की आखिरी अदालत में उस मुश्तरकमल का, का तजिया करके एक, एक इंसान की जतीदारी अलग मुश्त कर ली जाएगी और उसको जो कुछ भी जजा सज़ा मिलेगी उसमल की मिलेगी जिसका वो खुद अपनी इंफरादी हैसियत में ज़िम्मेदार होगा इस इंसाफ की मीज़ान में ना यह मुमकिन होगा कि दूसरों के किए का वबाल उस पर डाल दिया जाए और ना यही मुमकिन होगा कि उसके करतूतों का बार गुना किसी और पर पड़ जाए इसलिए एक दानिशमंद आदमी को यह ना देखना चाहिए कि दूसरे क्या कर रहे हैं बल्कि उसे हर वक्त इस बात पर निगाह रखनी चाहिए कि वो खुद क्या कर रहा है अगर उसे अपनी जारी जिम्मेदारी का एहसास हो तो दूसरे खास कुछ भी कर रहे हैं वो बहरहाल उसी तर्ज अमल पर साबित ख़त्म रहेगा जिसकी जवाबदेही खुदा के हजू वो कामयाबी के साथ कर सकता हो पैगाम्बर न भेज दें ये एक और उसूली हकीकत है जिसे कुरान बार बार मुख्तलिफ तरीकों से इंसान के जहन में बिठाने की कोशिश करता है उसकी तशरी यह है कि अल्लाह ताला के निज़ाम अदालत में पैगम्बर एक बुनियादी अहमियत रखता है पैगम्बर उसका लाया हुआ पैगाम ही बंदों पर खुदा की हजत है यह हजतम ना हो तो बंदों का जवाब देना खिलाफ इंसाफ़ होगा क्योंकि इस सूरत में वो ये उजर पेश कर सकेंगे कि हमें आगाह किया ही ना गया था फिर अब हम पर यह गिरफ्त कैसी मगर जब यह हजतम हो जाए तो उसके बाद इंसाफ का तखाजा यही है कि उन लोगों को सज़ा दी जाए जिन्होंने खुदा के भेजे हुए पैगाम से मुंह मोड़ा हो या उसे पा कर फिर उससे इंराफ़ किया हो बेवकूफ़ लोग इस तरह की आयात पढ़ कर इस सवाल पर गौर करने लगते हैं कि जिन लोगों के पास किसी नबी का पैगाम नहीं पहुँचा उनकी पोजिशन क्या होगी हालांकि एक अक्लमंद आदमी को गौर इस पर करना चाहिए कि तेरे पास तो पैगाम पहुंच चुका है अब तेरी अपनी पोजीशन क्या है रहे दूसरे लोग तो ये अल्लाह ही बेहतर जानता है कि किसके पास कब किस तरह और किस हद तक उसका पैगाम पहुंचा और उसने उसके मामले में क्या रवैया अख्तियार किया और क्यों कियाब के सिवा कोई भी ये नहीं जान सकता कि किस पर अल्लाह की हजत पूरी हुई है और किस पर नहीं हुई